हेलो जी, सब कैसे हो? सब ठीक ठाक हो? मैं चली आज वाक करन। आ देखो एक फालतू बंदा मेरे नाल आ गया अज मैं वाक करन चली हाँ। बहुत अच्छा मौसम है, बड़ा इंजॉय करती आपदे पई हाँ पैर मैं ही दिखाई जानी है बस। वॉक करते करते। आ साडे नज़दीक गार्डन है, बड़ा प्यारा गार्डन है ये साडे बनया होया। ये छोटी जी पार्क आ पर गार्डन लगता जिदा साडा फ्रंट गार्डन होंदा। ਅਸੀਂ बड़ा इंजॉय करते हैं वैदर ਨੂੰ, ਜਦੋਂ भी अच्छा होवे बाहर निकलते हैं। मेरे फ्रेंड्स आ सवेरे पूरा पूरा बारिश भी हुई सी। बारिश भी हुई थोड़ी बहुत ही। साडे लाहौर का तो मौसम अक्सर ही अच्छा ही रहता वा। उनके